वेलकम बैक टू चैनल। और आज हम हमारे रास्पबेरी पाई को हमारे पीसी के अंदर कन्वर्ट करने वाले। तो इसके लिए आपको कुछ चीज़ें चाहिए, जैसे आपका रास्पबेरी पाई और एक मेमोरी कार्ड 16 GB का। मेरे पास ये एक 16 GB का क्लास 10 वाला। आप बड़ा भी ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप 16 GB का ही लें। और आपको एक HDMI केबल चाहिए होगी, एक लैन केबल, और एक आपके मोबाइल के चार्जर की वायर, और एक मॉनिटर जो HDMI सपोर्ट करता हो, या फिर आप अपने टीवी का भी यूज़ कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन। तो गाइज अभी आप देख सकते हैं कि हमारे पीसी के अंदर रास्पबियन इंस्टॉल हो गया है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। इसके अंदर प्रोग्रामिंग के लिए इतने सारे सॉफ्टवेयर है। आपको इसके अंदर स्क्रैच भी प्री इंस्टॉल मिल जाता है। ऑफिस इंटरनेट के लिए आपको क्रोमियम ब्राउज़र, जो क्रोम का क्लोन है, वो भी इसके अंदर मिल जाता है। और गेम्स में माइनक्राफ्ट, पाइथन गेम्स और बहुत सारे फंक्शंस इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। और ये आपके एक बेसिक कंप्यूटर के जैसे बहुत सारे काम कर सकता है।